हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है भाई आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइस आज पास है भाई जेब्रॉनिक्स का धमाकेदार प्रोडक्ट। भाई आप लोगों ने यार काफी रिक्वेस्ट करी थी, तो तुम्हारे भाई ने सेल में मंगाया ये 9000 रुपीज का, एंड इसका नाम है जेब ज्यूक बार 900। तो गाइस इसको आज हम अनबॉक्स करेंगे, तो शुरू करते हैं। वापस रख उसे। तो इसका प्रोटेक्टिव बॉक्स हटाने के बाद तो इसमें ये कलरफुल बॉक्स निकलता है। यहाँ लिखा है साउंड बार विद वायरलेस सबवूफर जेब ज्यूक बार 900, जेब्रॉनिक्स की ब्रांडिंग। और इस पे स्पेसिफिकेशंस हैं। आउटपुट पावर है इसकी, जो पीक पावर है 360 वॉट्स। मैक्स सपोर्टेड मेमोरी साइज है 32 GB USB। ठीक है, पेनड्राइव इसमें मैक्स 32 GB लगेगी। प्रोडक्ट डायमेंशंस लिखे हुए हैं, वो मैं आपके लिए स्क्रीन पे लिख दूंगा। और इसका नेट वेट है 8.4 kg। और इसमें फीचर्स हैं वॉल माउंटेबल LED डिस्प्ले, RGB लाइट, जो कि डायनेमिक LED लाइट्स हैं। तो भाई वेट नहीं हो रहा मेरे से अब। और इस पे बॉक्स पे लिखा है 20.32 सेंटीमीटर वायरलेस सबवूफर, साउंड बार विद क्वाड ड्राइवर्स, वर्चुअल 5.1 का सपोर्ट है इसको। एंड आगे की तरफ मिस्टर ऋतिक रोशन बने हुए, मगर क्यों? देखिए आप भाई, क्या लग रहा है स्मार्ट। और बॉक्स पे तो यार कुछ भी नहीं है। जैसे ये है, आपको दिख रहा होगा सील। अगर ये सील लगी है तो ही प्रोडक्ट को आप समझ जाना कि ये आपको बिल्कुल नया प्रोडक्ट मिला हुआ है, वरना तुम्हें पता है नो सील नो डील। थैंक यू। तो इसको, इस सील को यहाँ से तोड़ते हैं। ये भी तोड़ी, और अब इसको इधर से। तो गाइज हमने इसको अनबॉक्स कर लिया है, बॉक्स में से इसको निकाल लिया। और सबसे पहले हमें दिखता है इसमें एक मैसिव सबवूफर। भाई ओ भाई, ये तो नॉर्मल सबवूफर से काफी बड़े साइज का है। ये रिमोट भाई हमसे गिर गया था अभी ये ओपन करते हुए। एंड ये रिमोट है, इसमें ऑक्स केबल है, कुछ वॉल माउंट्स हैं, वारंटी कार्ड, बैटरीज, वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच। बैटरीज को इंक्लूड करने के लिए जेब्रॉनिक्स थम्स अप मेरी तरफ से। एंड एक भाई साहब, कितना बड़ा साउंड बार है इसका, और बहुत ही बड़ा साउंड बार है भाई। ये देखो भाई साहब, साउंड बार का साइज देखो, और थिकनेस भी भाई, इसकी थिकनेस भी बहुत ज्यादा है। नॉर्मल साउंड बार से काफी मोटा साउंड बार है ये। एंड अब इसका सबवूफर निकाल के दिखाता हूं मैं आपको। एंड ये देखिए इसका सबवूफर, सुपर भाई, बहुत बड़ा सबवूफर है इसका। तो भाई मैं आपको इसकी कनेक्टिविटी के बारे में बताता हूँ। पीछे है USB पोर्ट, ऑक्स, ऑप्टिकल एंड HDMI ARC। एंड साइड में आप देख सकते हैं, यहाँ पे है इसकी डायनेमिक RGB लाइट्स। यहाँ पे भी RGB लाइट्स, ये बटन्स हैं पावर ऑफ के लिए, प्लस माइनस वॉल्यूम, मोड चेंज। ये वॉल माउंट्स ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है इसमें। यहाँ पे भाई जेब्रॉनिक्स का मल्टी डायमेंशनल ऑडियो लिखा हुआ है। एंड सामने जेब्रॉनिक्स की ब्रांडिंग, एंड ये ग्रिल जो कि काफ़ी प्रीमियम लग रही है, ये डॉल्बी ऑडियो की ब्रांडिंग। एंड सामने यहाँ पे 2 ड्राइवर्स हैं, यहाँ पे भी 2 ड्राइवर्स हैं। एंड ये वूफर की रियर साइड है, जहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बेस रिफ्लेक्टिव पोर्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये LED है जो कि आपको इंडिकेट करेगी यहाँ पे आपका वूफर चालू है कि नहीं। यहाँ पे भी अपडेट के लिए है सिर्फ, यहाँ पे USB, तो यहाँ पे USB ना डालें। यहाँ पे कुछ जेब्रॉनिक्स की ब्रांडिंग। सामने से ये वूफर कुछ ऐसा लगता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई, चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक। तो दोस्तों, तुम्हारे भाई ने इसको कर लिया है अपने कंप्यूटर से कनेक्ट, लेकिन साउंड टेस्ट से पहले भाई मैं तुम सबको पहले रिमोट की लाइट्स, रिमोट्स के फंक्शन बताऊंगा। तो ये पेयरिंग मोड है, अगर आपका ब्लूटूथ पेयर नहीं हो रहा है तो आपको एक बार इसको दबा लेना, पेयर हो जाएगा। एंड ये मोड्स चेंज करने के लिए इनपुट में, जैसे आपको चेंज करके दिखाता हूँ मैं, जैसे अभी तुम्हारा भाई प्रेस करेगा इनपुट पे, देखिए ये ऑप्शन चला गया ऑप्टिकल पे, ये HDMI ARC पे, ये ऑक्स, ये ब्लूटूथ, एंड ये कनेक्ट हो गया। कितने, खुद ही देख लो गाइस कितने जल्दी कनेक्ट हुआ है। मैंने अभी रात के, पता है कितने बज रहे हैं रात के, भाई टाइम देख लो एक बारी, रात के ना 2:30 बज रहे हैं। ठीक है,
और मैंने इसको एक की आवाज पे सुना, कसम से भाई मैंने आज तक ऐसी बेस नहीं सुनी किसी भी साउंड बार में अंडर 20,000। मतलब भाई हैरान हो गया मैं। चलिए ये तो यार बात हो गई। अब मैं तुम्हें पहले ये वॉल्यूम दिखाते हैं कितनी मैक्स जाएगी। वॉल्यूम मैक्स जाती है 32। एलईडी की ब्राइटनेस है वो 4 लेवल पे सेट है, जैसे आपको दिखाता हूँ मैं। पहले तो इसकी चेंज करके दिखाता हूँ आपको आइडिया लगे। तो आपके सामने है ये, अगर ये लाइट बंद करते हैं तो मैं आपको इसकी एलईडीज दिखाता हूँ। एंड इसकी 4 लेवल पे इसकी ब्राइटनेस सेट होती है एलईडीज की। तो ये अभी ऑफ हो गई है। लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, लेवल 4 एंड 5 पे करते ये ऑफ हो जाएगी। देखिए गाइस ये ऑफ। और इसमें अलग अलग कलर्स की आता है, लाइट चलती रहती हैं। फिर ये एक अलग अलग स्टाइल की इसमें एलईडीज चलती है। ये वाली म्यूजिक सिंक के साथ है। चलते हैं करते हैं म्यूजिक टेस्ट। तो भाई अपना साउंड टेस्ट स्टार्ट करते हैं अपने पावर हाउस का, जिसका नाम है Zebronics 900। वॉल्यूम 15। भाई साहब 15 लेवल पे इतना ज्यादा लाउड है तो। भाई क्या सोनी, क्या सैमसंग, क्या JBL, अंडर 20,000। बोट, Zebronics और गोवो। भाई मेरे को लगता है अंडर 20,000 ये कंपनियां भाई कंपटीशन को धो रही हैं दबा दबा के। Crazy berserker. तो भाई वॉल्यूम बढ़ाते हैं, अब करते हैं वॉल्यूम 20 पर। अब वॉल्यूम है 20।
जैसे कहता पैर चाच मिला नहीं रहता गुना नहीं चढ़ बुक स्ट्रिंग्स तू ऐसा नुरानी है कौन जुआरी ऐसा झुका नहीं देख बनी इंची दे पॉकेट्स कैट कौन से तेरे शहर घूम दे तेरा करदा कमाल हो के यार तेरे पीछे पीछे घूम दिया मुंडियां दी डार पे नाक चको कानी तेरा करदा शिकार जब काट में ते सब बजाए सूट सलवार नीचे यारी अब लास्ट गाना बजाते हैं मैक्स वॉल्यूम पे। तो भाई ये मैक्स वॉल्यूम थी इसकी कुछ, और मैंने एक चीज नोटिस करी, ये मैक्स वॉल्यूम पे जाने के बाद दब रहा है, इसकी जो साउंड है वो थोड़ी दबी है मैक्स वॉल्यूम पे। भाई साहब कान सुनोगे यार, इतने लाउड सुनने के बाद तुम लोगों के चक्कर में भाई एक दिन बहरा हो जाऊंगा मैं। तो लाइक कर दो भाई वीडियो को। सुनना ही बंद हो गया यार ढंग से। कानों में सीटियां बज गई भाई। पूरा फैल है गो इनके कान पे जो तक नरेंगे जा रहे हाई कोर्ट भी सुधार दे, फेल होगा तो कहाँ होगा, पूरा गांव फेल भया है। युद्ध उस ओर है इसलिए हम उस ओर भाग रहे। कुछ राक्षसों से डर कर। अरे नहीं नहीं, राक्षस से कौन डरता है। कुछ भी नहीं होना चाहिए जिससे हिंदुस्तान चौकन्ना हो। Channel open, which leads to Martinez responding, which leads to all of us listening, which leads to me being annoyed. Roger that, Martinez. तो दोस्तों हमने इसके म्यूजिक टेस्ट एंड मूवी टेस्ट दोनों करा है, और अपना ऑनेस्ट ओपिनियन आपके साथ शेयर करूंगा। जो मैंने एक्सपीरियंस करा भाई वो ही बताऊंगा मैं आपको। तो हो सकता है भाई काफी जेब्रॉनिक्स फैन को लगे कि हाँ भाई मैं झूठ बोल रहा हूँ, और काफियों को लगे कि मैं सच बोल रहा हूँ, तो वो आपके ऊपर बात है। तो गाइज जैसे मैंने 9102 प्रो और अपने एक दो और यूज करे जेब्रॉनिक्स के, 9102 प्रो की क्लैरिटी है उसकी जो थोड़ी अलग लेवल के, वो सैमसंग टाइप कॉपी साउंड है उसमें, ठीक है। उसकी जो साउंड ट्यूनिंग है साउंड बार की वो काफी वार्म साइड है, और इसकी थोड़ी वार्म एंड शार्प साउंड की बीच की बैलेंसिंग कर रखी है। तो हो सकता है काफी लोगों को पसंद आए, काफी लोगों को पसंद आए। एंड इसकी जो बेस है उसको भाई 10 on 10। इसकी साउंड बार को रेटिंग दूंगा मैं 10 में से 8, ठीक है। और 9102 प्रो को देंगे हम 10 में से 8.5। वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है किसको क्या पसंद है। अब मैं बताता हूँ आपको, ये आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। भाई मेरी तरफ से 100% रिकमेंडेड। अगर आपका रूम का साइज 300 स्क्वायर फीट से लेके 450 स्क्वायर फीट है, उसके लिए भी भाई बहुत ज्यादा लाउडनेस है ये। अब आप इससे समझ जाओ बेस्ट पार्ट की, अगर इसकी जो वॉल्यूम है ना और बेस, वो आपको फील करने के लिए भाई जैसे कई साउंड बार्स में होता है कि उसकी वॉल्यूम इस लेवल से ऊपर जाएगी तो आप एक्सपीरियंस कर पाएंगे नेक्स्ट। लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इन्होंने बहुत ही अच्छी तरह साउंड ट्यूनिंग करके एकदम बहुत ही बैलेंस लेवल पे दोनों को ऐसे सेट करा है कि आप 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, अगर आपका रूम 200-250 स्क्वायर फीट का है, 5 की वॉल्यूम से मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ ऊपर नहीं जाओगे भाई, बिल्कुल ऊपर नहीं जाओगे। फुल ऑन मजेदार साउंड बार है ये। और मेरे को तो भाई पता क्या लग रहा है, ये जेब्रॉनिक्स वाले ना इसको 1-2 महीने में डिसकंटिन्यू कर देंगे, क्योंकि ये ऑलरेडी उनके बाकी मॉडल्स की सेल्स को कम कर रहे हैं। तो मैं तो ये कह रहा हूँ मौका है जब तक, इसको खरीद लो भाई, उसी टाइम ऑर्डर कर दो। और अमेजोन के अलावा भाई कहीं से मत करना। फ्लिपकार्ट से तो उम्मीद छोड़ दो, वो आपको सामान भी रिप्लेस करेंगे। कस्टमर केयर वाले आपको ही ज्ञान देने लग जाएगा कि इसको टर्न ऑफ टर्न ऑन, वो कर लो ये कर लो। अमेजोन बेस्ट नंबर 1।
बेस्ट बाय लिंक आपको मिलेगा इसका डिस्क्रिप्शन में, तो अगर खरीदोगे तो मेरे लिंक से खरीदना भाई, थोड़ी चैनल की हेल्प हो जाती है, आपको ही पता है भाई। तो दोस्तों मेरे को ये बताओ भाई, कंपटीशन करे तो करे किसके साथ, इसको हराएगा कौन? तो यार जो भी है मेरी तरफ से तो ये वाला प्रोडक्ट भी 100% रिकमेंडेड है। अगर आपका रूम काफी बड़ा है तो उसको फिल करने के लिए बहुत इनफ पावर है यार, 360 वॉट्स कम नहीं होता। एंड 8 इंच का वूफर है जो कि एक बूमी बेस प्रोड्यूस कर रहा है। भाई तुम लोगों के बोलने पे तुम्हारे भाई ने इतना कर दिया, अब तुम्हारा काम क्या है? वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। भाई हम 10,000 के बहुत करीब है, जल्दी कर दो।